Welcome, guys. Today is a cloudy, rainy day in Halifax. Hi, and welcome to Live with Jasmine Vlogs. This is my first day being jobless in Canada. Canada आए मुझे almost 2 महीने हो गए हैं. मैं Uber Eats और Skip the Dishes वगैरह कर रही थी. And I have been trying so hard कि मेरी Uber चल जाए. मैंने उसका लाइसेंस लिया. I paid a lot of money just for the documents ताकि मेरा Uber का अकाउंट चल जाए, ताकि मैं Uber ड्राइवर बन जाऊँ. But I don't know, there's an issue with some documents. I have been trying to reach out to Uber. So about my job, I was working as automotive financial customer service representative. And मैं 2 हफ्तों से वहाँ पे काम कर रही हूँ. Not even 2 weeks. I suddenly realized yesterday भी मैं क्या कर रही हूँ अपनी ज़िंदगी के साथ, जो मुझे इतना ज़्यादा पे नहीं कर रहे हैं. लेकिन मुझे ये चीज़ वर्थ इट नहीं लगी. मेरे एंड्स नहीं मीट हो रहे थे उस जॉब पे. द पे रेट वॉज लाइक सुपर लो. नो डाउट मेरी टीम बहुत ज़्यादा अच्छी थी. मेरी टू डू लिस्ट में काफ़ी कुछ है करने के लिए. आई वाज सुपर एग्जॉस्टेड आफ्टर वर्क. मुश्किल है यार ऐसे डिसीजन लेने. आपका पे चेक आ रहा है, आपका काम चल रहा है, बट मुझे ये सब वर्थ इट नहीं लग रहा था. सो आई डिसाइडेड दैट आई वोंट बी गोइंग टू वर्क टुमारो. I resigned this morning. I don't know if this decision was good or not, but I wasn't satisfied with that work. So let me tell you guys something. The best way to not be lazy and be productive is आप अपने goals लिखने start कर दो. Actually, I went to Dollarama yesterday and I got this weekly planner. मैंने अभी planner यहाँ पे लगा दिया है and that's my to-do list for today. And आज मैं जा रही हूँ अपनी कार के टायर्स चेंज करवाने. जो अभी टायर्स लगे हुए हैं मेरी गाड़ी पे, दे आर स्नो विंटर टायर्स. अभी मैंने गाड़ी में अपने समर टायर्स रख लिए हैं. क्लीन अप कर दी थी गाड़ी. जा रही हूँ मैं अपने टायर्स चेंज करवाने. सो एक टायर यहाँ पे पड़ा है और 3 पीछे डिग्गी में पड़े हैं. सो जस्ट एज आई टोल्ड यू, क्लिप्स में आपको बताया था अभी मैंने अपनी जॉब छोड़ दी है. मैंने परसों जॉब छोड़ी थी एंड कल ही मेरी ऊबर की ऐप चल गई है. ऊबर ऐप पे मेरे जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन्होंने वो अप्रूव नहीं हो रहे थे. टाइम लग रहा था. आई डोंट नो व्हाई. 1.5-2 महीने लग गए अप्रूव होने में. एक क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक करके होता है, वो अप्रूव होने में पता नहीं क्यों इतना टाइम लग रहा था. सो फाइनली आफ्टर ऑलमोस्ट 2.5 months उन्होंने मेरा ऊबर अकाउंट चला दिया है. अभी आई एम थिंकिंग ऑफ डूइंग ऊबर. आई नीड मनी ऑफ कोर्स. सर्वाइव कैसे करना है, इतनी ज़्यादा इन्फ्लेशन हो रही है कनाडा में. अभी मैं अपने टायर चेंज करवाने जा रही हूँ. मैंने अपनी गाड़ी भी क्लीन करवानी है. सो मैंने आज कॉल की कार क्लीनिंग वाले जो स्टोर्स हैं उन्हें मैंने कॉल की, लेकिन दे डोंट हैव एनी बुकिंग अवेलेबल फॉर ऑलमोस्ट 1 week. आज के आज अगर क्लीनिंग हो जाए तो मैं कल से अपना ऊबर स्टार्ट कर सकती हूँ. ऊबर ईट्स, नो मोर ऊबर ईट्स. अभी चलते हैं कैनेडियन टायर. ओह आई फॉरगॉट, मैंने आपको बताया नहीं, मैंने टायर्स के साथ साथ अपने गाड़ी का ऑयल भी चेंज करवाना है. ऑयल की लाइफ 30% रह गई है. सो मतलब ये चेंज करवाने वाला हो चुका है. टायर्स ऑयल चेंज हो जाएगा, फिर मेरी गाड़ी क्लीन हो जाएगी एंड देन विल बी गुड टू गो फॉर ऊबर. जब मैंने अपनी गाड़ी क्लीन अप की सो मैंने देखा मेरे पास ऑयल था मेरी गाड़ी का, लेकिन वो इनफ नहीं है. मेरे ख्याल से मुझे एक और कैन लेना पड़ेगा. तो अभी हम जा रहे हैं कैनेडियन टायर अपना ऑयल पिक करने के लिए. सो यहाँ पे मुझे लगता है कंस्ट्रक्शन, आई डोंट नो, कंस्ट्रक्शन तो नहीं है लेकिन पता नहीं क्यों रोड ब्लॉक कर देते हैं. छोटी सी भी कुछ इशू हो रोड ब्लॉक कर देते हैं एंड देयर इज अ बिग ट्रैफिक. सो एक बार डबल चेक कर लूँ मेरे पास तेल है कौन सा. Wait, it's not here. Let me just double check कौन सा तेल लेना है. ये लेना है 5W30. Okay. So वो रहा सामने Canadian Tire and we're just gonna go get our oil. फिल्टर नहीं लूँगी, ऑयल लूँगी अकेला because I don't know कौन सा फिल्टर लगेगा. So यहाँ पे मैंने अभी अपने ऑयल ले लिए हैं, 2 सस्ते लगे हुए थे and I'm just gonna get my oil filter. He's gonna help me out. Awesome. How much is it for?
Whoa, that's expensive. I still remember the last time I took it for like $9. Is it gonna take time? Because I just have my appointment at 11 o'clock. ये मिल गया है, ये है 999 का. Let's go. टाइम हो गया 10:55 एंड मेरी 11 बजे की अपॉइंटमेंट है. Let me go. चलते हैं. ये रही कन्वीनियंट ऑटो एंड टायर. वो मेरी 11 बजे की अपॉइंटमेंट थी एंड इट्स ऑलमोस्ट 12 o'clock एंड अभी मैं स्टिल वेट कर रही हूँ अपनी गाड़ी का. आई डोंट नो कितना टाइम लगेगा. ये जो स्टोर का ओनर है उसने कोई नया पर्सन रखा है जो उसके लिए काम कर रहा है. एक लेडी की अपॉइंटमेंट थी मेरे पहले. उसने अपने टायर्स चेंज करवा लिए लेकिन उसने ऑयल चेंज करवाना था एंड दैट गाय टुक आउट ट्रांसमिशन फ्लूइड आउट ऑफ कार जिससे उसकी कार स्टार्ट भी नहीं हो सकती. गलती से उसने गलत ऑयल निकाल दिया कार से. द ओनर द गाय ही वाज रियली नाइस. ही वाज ट्राइंग टू हेल्प द लेडी आउट एंड अभी एंड अप हुआ कि उसने कोई और प्रोफेशनल बुलाया एंड दे आर गोइंग टू टो देयर कार ओवर देयर एंड दैट लेडी वाज लाइक panicking. He was super nice that he gave his own car to the lady that she can take it home and then come back in the evening when her car will be fixed. अभी मेरी गाड़ी फिक्स हो रही है. I'm a little concerned about my car. So that's the guy over there जो मेरी कार फिक्स कर रहा है. 2 टायर्स चेंज हो चुके हैं, 2 रह गए हैं. वहाँ पे मेरे टायर में हवा भर रहे हैं, making it ready to go to put it in the car. वो रिम्स निकाल रहे हैं उसके. So this is me getting out the oil and filter out of my car ताकि वो उसे यूज़ कर ले एंड अपनी गाड़ी इंस्पेक्ट कर रही हूँ. तो फाइनली डन विद द कार. ऑयल चेंज भी कर दिया, इसके पास थोड़ा टाइम था. He changed the oil, changed the tires and yes we are good to go. सिर्फ एक चीज़ रहती है करने के लिए and that is cleaning my car. I don't know आज वो हो पाएगी. I tried talking to those people but they don't have any appointment available right now. So yeah, that was my day for today. And आज हमने ऑयल चेंज करवाया, टायर चेंज करवा लिए लेकिन मेरी गाड़ी क्लीन नहीं हुई. So अभी कल को अपॉइंटमेंट बुक करती हूँ. होपफुली मेरी गाड़ी कल क्लीन हो जाएगी. सो ऐसे ही देखते रहो लाइफ विद जैस्मिन व्लॉग्स एंड सी यू गाइस अंटिल द नेक्स्ट वीडियो. बाय.